नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है इट्स ऑल फॉर सिविल इंजीनियर यूट्यूब चैनल में। मैं आपको आज बताऊंगा मैसन, जिसको हम मिस्त्री भी कहते हैं, कि 5 मिस्टेक्स जो हर मिस्त्री करता है, जिसकी वजह से स्ट्रक्चर की स्ट्रेंथ में फ़र्क पड़ता है। सो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट है टाई बार्स और स्टिरअप हुक। जब भी कॉलम या बीम्स लगाई जाती हैं तो उनके ऊपर लेटरली टाई बार्स या स्टिरअप्स लगाए जाते हैं ताकि जो मेन बार्स हैं उनकी स्ट्रेंथ को इंक्रीज़ किया जा सके। मिस्त्री जब भी टाई बार्स को बाइंड करता है मेन बार्स के साथ तो वो हुक्स या तो एक ही साइड प्रोवाइड करता है या फिर किसी भी साइड प्रोवाइड कर देता है बिना किसी कैलकुलेशन के, जो कि बहुत गलत है। इससे जब कॉलम या बीम कंस्ट्रक्ट हो जाता है और उसके ऊपर लोड पड़ता है तो वह फेल कर सकता है। उन्हें सही तरीके से लगाना हो, यदि 4 मेन बार्स हैं तो उन्हें 1 बाय 1 हर मेन रिइंफोर्समेंट पे हुक प्रोवाइड करनी चाहिए या फिर एक 1-2-1-2 करके हुक्स प्रोवाइड करनी चाहिए। फॉर एग्जांपल, यदि हमारे पास 4 रिइंफोर्समेंट हैं तो आप फर्स्ट वाली मेन रिइंफोर्समेंट पे हुक होगी और उसके अगली बारी सेकंड मेन रिइंफोर्समेंट के साथ हुक होगी, जिससे जो स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज़ हो जाएगी और वो है जो कॉलम की मेन रिइंफोर्समेंट्स है उनको अच्छे से होल्ड कर पाएगी। तो जो हमारा सेकेंड है वो है कंक्रीट हार्डनिंग टाइम। आमतौर पर यह देखा जाता है कि जब भी लेबर कंक्रीट मिक्स बनाती है तो वह काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ही बना देती है एक साथ और उसे थोड़ी थोड़ी देर बाद पानी से गीला करती रहती है ताकि वह वहाँ पे हार्ड ना हो जाए, जो कि बिल्कुल ही गलत तरीका है, क्योंकि वो उसे एक बार बना करके 2 से 3 घंटे तक यूज़ करता है, जिसकी कारण से जो उसकी स्ट्रेंथ है होती है वो कम हो जाती है। कंक्रीट का जो इनिशियल सेटिंग टाइम होता है कि जब वो सेट होना शुरू हो जाता है वो होता है 30 मिनट्स। 30 मिनट्स तक अगर आपने कंक्रीट अपने उसकी जगह पे प्लेस कर दिया देन इट्स ओके। अदरवाइज़ अगर आप उसके बाद उसमें पानी डाल रहे हैं तो आप उसकी स्ट्रेंथ को कम कर रहे हैं। गाइस, जो हमारा थर्ड है वो है थिकनेस ऑफ प्लास्टरिंग। जब भी घर के प्लास्टरिंग होती है तो मिस्त्री काम को जल्दी करने के लिए ज़्यादा प्लास्टर यूज़ करता है, पर प्लास्टर की थिकनेस सिर्फ 10 से 15 mm होनी चाहिए और मिस्त्री 20 से 30 mm की प्लास्टरिंग करता है, जिसके कारण एक तो कॉस्ट इंक्रीज़ होता है, दूसरा हाइड्रेशन। जब हम बाद में जो वॉल है उसको बनने के बाद जब हम उसमें वाटरिंग करते हैं तो उसमें प्रॉब्लम आती है, जिसकी वजह से क्रैक डेवलप होते हैं, बिकॉज़ पानी जो है वो अच्छी तरह से अंदर नहीं पहुंच पाता है, जो अंदर जो फर्स्ट लेयर होती है, एंड वहाँ पे क्रैक्स डेवलप हो जाते हैं। जो हमारा फोर्थ है वो है हाइड्रेशन ऑफ ब्रिक्स। जब भी ब्रिक वर्क शुरू होने वाला होता है तो हम मिस्त्री को ब्रिक्स पे पानी छिड़कते हुए देखते हैं, जो कि एक गलत तरीका है। अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड्स ब्रिक्स को यूज़ करने से पहले 24 घंटे पहले ही उन्हें पानी में भिगोना चाहिए ताकि वो सारा पानी सोख लें और बाद में ब्रिक्स सीमेंट से पानी एक्सट्रैक्ट ना करें। बेसिकली जो हम ब्रिक्स को पानी में रखते हैं वो इसलिए रखते हैं ताकि वो उस सीमेंट के पानी को एक्सट्रैक्ट ना कर सके। जो हमारा फिफ्थ है वो है ड्रेनेज पाइप। घर की कंस्ट्रक्शन के बाद मिस्त्री ड्रेनेज के लिए पाइप बिछाता है और कंक्रीट के चैनल्स बनाता है, जो कि कंस्ट्रक्शन के 2 साल के अंदर ही ब्लॉक होने लग जाते हैं। तो मिस्त्री मिस्टेक ये करता है कि वो कोई भी स्लोप प्रोवाइड नहीं करता है, वो उसे हॉरिजॉन्टल ही बना देता है, जो एक काफ़ी बड़ी मिस्टेक है। जब भी ड्रेनेज पाइप को बिछाना होता है तो उनकी सेल्फ क्लीनिंग प्रॉपर्टी होनी चाहिए। जो भी ड्रेनेज पाइप होती हैं उनकी सेल्फ क्लीनिंग प्रॉपर्टी होनी चाहिए, बिकॉज जब हमने एक बार
ड्रेनेज पाइप्स को अर्थ के अंदर इंसर्ट कर दिया तो हम उसे खुद से साफ़ नहीं कर सकते हैं। तो उनके अंदर सेल्फ क्लीनिंग प्रॉपर्टी होनी चाहिए और इन्हें काफ़ी कम स्लोप पे बनाया जाता है, क्योंकि अगर इनकी स्लोप भी ज़्यादा होगी तो ब्लॉक होगी, क्योंकि पानी जो ऑक्सीजन होगी उसके अंदर और जो ऑर्गेनिक मैटर्स के कारण जो गैसेस बनेंगी उनको रिलीज़ होने के लिए जगह नहीं मिलेगी। तो जो आमतौर पर जो हमारे पास स्लोप होती है वो 2 से 3 डिग्री होती है, बट ये डिफ़र करती है अकॉर्डिंग टू लेंथ एंड डेप्थ। सो यही था आज का हमारा टॉपिक। आप इन 5 मिस्टेक्स को करेक्ट करवा सकते हैं अपने घर की स्ट्रेंथ को इंक्रीज करने के लिए। सो गॉड ब्लेस यू ऑल। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।